नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर सी.डी. द्विवेदी, डायरेक्टर अमृत मैक्सिलोफेशियल एंड डेंटल क्लिनिक सुंदरपुर वाराणसी। दोस्तों, मैं एक मैक्सिलोफेशियल सर्जन हूं और आज हम टेम्पोरोमैंडिबुलर जॉइंट का एक डिसऑर्डर होता है, पेनफुल डिसऑर्डर होता है, जिसमें पेशेंट का जॉ लॉक हो जाता है, मुंह खोलने में डिफिकल्टी होती है, जॉ का मूवमेंट मतलब अगर हम जबड़े को चलाते हैं तो हमें दोनों तरफ हमारे कान के पास दर्द होता है। उसको हम इंटरनल डिरेंजमेंट बोलते हैं। इंटरनल डिरेंजमेंट एक वॉस्ट टर्म है, उसमें पेशेंट का जॉ लॉकिंग, पेन और इस तरह के सिम्टम्स आते हैं मुंह खोलने पे और खाने पे। तो आज उसी के इलाज का एक विधि है जो थोड़ा नॉन इन्वेजिव, मिनिमल इन्वेजिव कह लीजिए आप उसको, और नॉन सर्जिकल प्रोसीजर है। उसका नाम है TMJ ऑर्थोसेंटेसिस या TMJ लवाज। टेम्पोरोमैंडिबुलर जॉइंट के अंदर हम एक धुलाई करते हैं, उसके एक स्टेलाइज वाटर जिसमें नॉर्मल सलाइन हम बेसिकली लेते हैं, उससे हम उसकी धुलाई करते हैं। तो वहाँ पे जो भी हमारे इन्फ्लेमेटरी मेडिएटर्स होते हैं जिनकी वजह से हमें पेन होता है, जो पेन पॉजिटिव फैक्टर्स हैं, जो ट्रांसुडेंट वहाँ पे जमा हो रहा है, एक्सुडेट और ट्रांसुडेट, उसको हम लवाज करके धुलाई करके बाहर निकालते हैं। और यह एक बहुत ही इफेक्टिव प्रोसीजर है। आज ही हमने अपने एक मरीज में ये किया। वो काफ़ी दिनों से परेशान थी, तो ये हमने सेकेंड टाइम उनको किया, क्योंकि पहली बार में वो करीब 5 साल से हमारे वाला दूसरी जगह बहुत परेशान थे। तो अभी 2 महीने पहले हमारे यहाँ आई, तो पहली मैंने उनको एग्जामिन किया, उनका एक MRI कराया जिसमें हमें उनके डिस्क एडहेजन, मतलब जो हमारा आर्टिकुलर डिस्क होता है ना, उसका एडहेजन हमें दिखा उसके उसे। तो हमने तब डिसाइड किया कि इनका ऑर्थोसेंटेसिस करना है। मैंने उनका किया। 2 महीने बाद आज वो आए थे तो उनको काफ़ी रिलीफ था। राइट साइड में तो बहुत ही ज़्यादा, लेफ्ट साइड में स्लाइट डिस्कम्फर्ट थी। तो मैंने आज दोबारा उनका प्लान किया और ये ऑर्थोसेंटेसिस किया। ऑर्थोसेंटेसिस एक बहुत ही अच्छा प्रोसीजर है, नॉन इन्वेजिव प्रोसीजर है और पेशेंट को काफ़ी बड़े सर्जरी की कॉस्ट और उससे बचाता है। और जनरली मोस्ट ऑफ केसेस में यह बहुत इफेक्टिव भी है, जिससे पेशेंट को हमारा नॉर्मल रोज का खाना खाने में, मुंह खोलने में, यार्निंग में जो भी डिफिकल्टी आती है, जो जॉ लॉक की प्रॉब्लम आती है, उससे निजात मिलता है। बहुत बहुत धन्यवाद।